ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ, ਪੰਜਾਬ ਅਕੈਡਮੀ ਆਨਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਲੈਕਚਰ ਹੈ ਜੀ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਾਲਿਸੀ ਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਲੈਕਚਰ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਜੀ, ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਲੈਕਚਰ ਬਣਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਅਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਕਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਖਾਮੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਟੋਪਿਕ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਟੋਪਿਕ ਆਪਣਾ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੰਸਥਾਵਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਪਹਿਲੀਆਂ ਦੋ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜੀ, WHO ਇੱਕ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਇਹ ਦੋਨੇ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕੰਪਲੀਟ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ, ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ PDF ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਇਸ ਟੋਪਿਕ ਦਾ, ਦੇਖੋ ਹਰ ਇੱਕ ਟੋਪਿਕ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ PDF ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਹ PDF ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਦੋ ਗਰੁੱਪ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇੱਕ WhatsApp ਗਰੁੱਪ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰਨਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਦੋਨਾਂ ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨੀਚੇ ਦੋ ਲਿੰਕ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਉਸ ਲਿੰਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਇਹ PDF ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਲਾਭ ਮਿਲ ਸਕੇ, ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਹੋ ਜੂਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ PDF ਜੀ, ਤਾਂ ਉਸ ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਹੋ ਕੇ। ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ PDF ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਰੀਸੈਂਡ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਜ਼ਰੂਰ ਲਿਖ ਕੇ ਪਾ ਦਿਓ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲਾ ਡਾਟਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਰੀਸੈਂਡ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ PDFਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮਟੀਰੀਅਲ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਰਵਾਤਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਰੀਸਬਮਿਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਚਲੋ ਜੀ, ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵੱਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਤੀਜੀ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ ਤਾਂ ਉਹ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵਿਸ਼ਵ ਖਾਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਵਰਲਡ ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਮੈਂ ਲਿਖ ਦਿੰਦਾ ਗਾ ਵਰਲਡ ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਵਰਲਡ ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀ ਸੀਗਾ ਜਾਂ ਵਿਸ਼ਵ ਖਾਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਸੀਗਾ, ਇਹ ਇੱਕ ਯੂਨਾਈਟਡ ਨੇਸ਼ਨ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੀ ਇੱਕ ਸੰਸਥਾ ਗੀ, ਇਕਾਈ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਥਾਪਨਾ ਸੀ 1961 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਆ ਭਾਈ, ਰੋਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਹੁਣ ਰੋਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਰੋਮ ਕਿਹਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ ਜੀ ਇਟਲੀ ਦੀ। ਕਿਹਦੀ ਹੈ, ਇਟਲੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਰਾਜਧਾਨੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿਹੜੀ, ਰੋਮ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ ਰੋਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਯੂਨਾਈਟਡ ਨੇਸ਼ਨਲ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੀ ਇੱਕ ਇਕਾਈ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਹ 1961 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਨੂੰ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੋਬਲ ਪੁਰਸਕਾਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, ਨੋਬਲ ਪੀਸ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਵੀ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਨੇ। ਵੈਰੀ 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 ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਬਣੂਗਾ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਨੋਬਲ ਪੀਸ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋਗੇ ਵਿਸ਼ਵ ਖਾਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾਂ ਵਰਲਡ ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਅਤੇ ਇਸ ਨੇ 2020 ਦਾ ਨੋਬਲ ਪੀਸ ਪ੍ਰਾਈਜ਼, ਜਿਹਨੂੰ ਨੋਬਲ ਪੁਰਸਕਾਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਖਿਤਾਬ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜੀ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕੇਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਕੇਅਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਵੈਸੇ ਇਹਦੀ ਫੁੱਲ ਫਾਰਮ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਫੋਰ ਅਮੈਰੀਕਨ ਰਿਲੀਫ ਐਵਰੀਵੇਅਰ, ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਫੋਰ ਅਮੈਰੀਕਨ ਰਿਲੀਫ ਐਵਰੀਵੇਅਰ। ਇਹ ਇੱਕ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬਾਡੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬਾਡੀ ਹੈ, ਇਹ ਇਸਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਥਾਪਨਾ ਹੈਗਾ, ਗਠਨ ਹੈਗਾ, ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਜਾਂ ਗਠਨ ਕਦੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, 1945 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਗਠਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਹੈ ਇਹ 94 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ, 94 ਦੇਸ਼, 94 ਦੇਸ਼ ਇਹਦੇ ਕੀ ਨੇ ਜੀ, ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੇ। 94 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਆਪਣਾ। ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦਾ 8 ਕਰੋੜ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ। ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ
कि 8 करोड़ लोगों की हुंदा जी इहदा लाभ हुंदा इस संस्था का। 8 करोड़ लोग जिहड़े हैगे इस संस्था का बेनीफिट जिहड़ा हैगा उठाउंदे आ। इहदा मुख काम किहड़े-किहड़े कम्मां वास्ते जरूरत है, इहदा मुख काम इह है कि भोजन मुहैया करवाउणा, कोई भी भुखा ना पवे उन्हां लई भोजन मुहैया करवाउणा अते पाणी दी सुविधा प्रदान करनी इस संस्था का मुख काम है। जिथे जिहड़े एरिए दे विच पाणी दी मुश्किलां आउंदियां ने उत्थे की है वाटर सप्लाई जां पाणी दा जिहड़ा हैगियां मुश्किलां नूं दूर करना इस संस्था का मेन काम है जी। इस संस्था राहीं लोकां नूं सेहत दे प्रति भी जागरूक कराउंदे ने। बहुत वधिया पॉइंट लिखा होया है कि जिहड़ी इह संस्था है, इह संस्था सेहत दे प्रति लोकां नूं की कहिंदी है, जागरूकता करती है। दूसरा काम सिक्ख्या दे विच वी भाई जागरूकता करती है, इह वी लिख लिओ, सिक्ख्या प्रति भी जागरूकता करती है। उस तो बाद खेतीबाड़ी प्रति भी ये जिहड़ी हैगी आ सुविधा जा जागरूकता पैदा करती है। देखो तीन चीज़ां ने तो ये चीज़ां जरूर याद रखियो। पहली गल सेहत दे लई लोकां नूं जागरूक करना, ठीक है, सेहत दे लई लोकां नूं जागरूक करना। दूजी गल की है सिक्ख्या दे लई लोकां नूं जागरूक करना। तीजी गल इन्हां ने की कही है कि खेतीबाड़ी दे लई जागरूकता करना। ये चीज़ां जरूर नोट करते जाए नाल दी नाल। अगला पॉइंट की है, जदों कहिंदा वी इह भारत दे विच इह संस्था भारत विच आई तां इसका नाम की रख्या गया, इहदा नाम रख्या गया केयर इंडिया। इहनूं केयर इंडिया दे नाम नाल जाणिया जांदा सीगा जदों इह इंडिया आई। तो इंडिया दे विच इहदा मुख दफ्तर कित्थे आ, दिल्ली दे विच, ठीक है। तो जरूर याद रखियो मोस्टली जिन्नियां भी ऑर्गनाइजेशनां हैगियां ना इंडिया दे विच जिन्नियां भी ऑर्गनाइजेशनां इदां दीआं रिलेटिव होणगीआं उह उहनां दे सारिआं दे दफ्तर कित्थे होणगे, दिल्ली होणगे। मोस्टली दिल्ली ज़्यादा ने, मैं सारिया नहीं कह रहा भी मोस्टली दिल्ली ज़्यादा ने, बाकिया जोड़े है बिहार पटना जोड़ा महाराष्ट्र इधर ने, मैं तुम्हें वो सारे लिखाए हुए हैं तो जरूर याद रखियो। ये संस्था भारत के 14 राज, देखो जी भारत के 14 राज्यों काम करती है, 2 राजधानी, ठीक है जी, 2 राजधानिया भारत के 14 राज्यों संस्था अपना काम करती है। उस तो बाद नैक्सट जी संस्था हैगी है मोस्ट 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 वेरी वेरी मैं कहूँगा भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है ये, क्योंकि हर एक पेपर इस संस्था के ही आना है। NCERT के आधार पर ही सिलेबस सैट किया जाता है, पेपर का NCERT के अधीन ही पेपर जोड़ा है लिया जाता है। और तुम एडवरटाइजमेंट के भी पढ़ोगे भी जिन्या भी सिलेबस होगा जिन्ना भी एग्जाम होगा वह NCERT के आधार पर पेपर कंडक्ट करवाया जाऊगा। यदि फुल फॉर्म देख लें जी, यदि नैशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग, यदि फुल फॉर्म की है नैशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग। यदा थोड़ा जहा डाटा मिसिंग हो गया जी प्रिंटिंग, उदे वास्ते माफ़ी चाहते हैं, तो मैं वो वैसे ही लिखा दिना तुहानू, ठीक है, वो जरूर जा लिख लियो तुसीं, ठीक है जी। यदा जी गठन है, ठीक है जी, यदा जिहड़ा गठन कदों होया 1961 दे विच होया, कदों होया भाई इहदा गठन 1961 दे विच। NCERT दा गठन कदों होया, इहदा गठन जिहड़ा हैगा जी, इत्थे थोड़ी जी प्रिंटिंग मिसटेक है भाई, मैं वह भी तुहानू सही करा दिना, NCERT है भाई, ठीक है, नैशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन जिहड़ी फुल फॉर्म है उस बिल्कुल सही लिखी हुई है, ठीक है, इत्थे ई मूहरे आऊगी आर तो, ठीक है जी। यदा जिहड़ा गठन है जी, ठीक है, गठन 1961 दे विच होया सीगा जी। ये जिहड़े डायरैक्टर ने, डायरैक्टर कौन ने जी, ये तो लिखो जी डॉक्टर श्रीधर श्रवासन कौन ने जी, ये डायरैक्टर डॉक्टर श्रीधर श्रीवासन, ये की ने जी डायरैक्टर ने। जरूर याद रखो ये जी एस्टैबलिशमेंट है जा यदा गठन है जा यदी स्थापना 1961 हुई सी, डायरैक्टर किहड़े सीगे, श्रीधर श्रीवासन ने जी, ठीक है। यदा दफ्तर कित्थे है, दिल्ली दे विच है जी, नवी दिल्ली, ठीक है जी, नवी दिल्ली दे विच, ठीक है जी। उदू बाद जे तुहानू पुछया जावे इहदे प्रेजीडेंट कौन ने, प्रधान कौन ने जी, ये तो प्रेजीडेंट किहड़ा लाया होया जी, वो लिखो जी रमेश
मैं दोबारा लिख रहे थे, रमेश पोखरियाल, पोखरियाल रमेश पोखरियाल ये क्यों की ने जी प्रेजिडेंट बने हुए ने। तो ये चीज़ा जरूर याद रखियो। पहला मैं तुहानू दस्सिया इहदी एस्टैबलिशमेंट गठन कदों होया 1961 दे विच, दूजा की सीगा इहदा डायरैक्टर, तीजा की सीगा दफ्तर, तो चौथा की है जी इहदा जिहड़ा हैगा इहदे मेन जिहड़े प्रेजिडेंट कौन बने हुए ने, तो वह जरूर याद रखियो। उस तों बाद इहदे कम्मां बारे गल करदे आं। मैं तुहानू कहना भी यह संस्था सब तो ज़्यादा इंपोर्टेंट आ अपने पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू लई, ठीक है जी। तो ये इन्हां दे जिहड़े मुख कम ने वह गल कर लैंदे आं। जो स्कूल सिक्ख्या जिन्ना स्कूलों में सिक्ख्या प्रोवाइड की जाती है, ठीक है जी, स्कूलों में दिती जा रही सिक्ख्या का सुधार करना, कहने का मतलब की है सिक्ख्या के नवीं नवीं नीतियां नवीं नवीं योजना की है लैके आना, ये किहदा काम है जी NCERT का यह मेन काम है। दूजा की है स्कूलों में पढ़ाने वाले अध्यापकों का सुधार करना, की है कि स्कूलों में जिहड़े अध्यापक पढ़ाते हैं उन्हां दा की है जी सुधार करते हैं, ये उन्हां दा उन्हां दे विच कुछ ना कुछ डिवेलपमेंट जां कुछ ना कुछ स्किल्स अपडेशन करते रहिंदे ने। तीजा पॉइंट की है कि सिक्ख्या दे विच किसे भी विभाग की खोज चल रही है तो उसनू की करते ये प्रमोट करते हैं। सिक्ख्या दे विच कोई भी किसी भी तरह की कोई भी खोज चल रही है तो उसनू प्रमोट करना, उसनू होर अगे लैके जाना, उसनू होर डिवेलपमेंट करना, ये किहदा काम हुंदा है NCERT का हुंदा गा। तो उस तों बाद की है कि अगला पॉइंट की है पहली क्लास तो बारहवीं क्लास दीयां किताबां जिन्नियां भी छपदियां ने जी, जिन्नी भी प्रिंटिंग वगैरह हुंदी है जां जिन्नी भी किताबां दा सिलेबस वगैरह तैयार करदे ने, सारियां चीज़ां इन्हां दा जिहड़ा हैगा रिस्पोंसिबिलिटी हुंदी है कि इन्हां ने तैयार करना हुंदा गा। तो उस तों बाद की है कि इन्हां दे विच होर भी काफ़ी चीज़ां जिहड़ियां हैगियां ने उह भी मैं तुहानूं दस दिंदा कि जिहड़ा NCERT दी इक ना ऐप लॉन्च हुई है उदा नाम है, लिख लियो मोस्ट इंपोर्टेंट है, उदा नाम है ई पाठशाला, ठीक है जी। तुहानू जे पुछा जावे किहड़ी संस्था द्वारा ई पाठशाला ऐप नू लॉन्च किया गया तो तुसी की कहोगे NCERT, ठीक है जी। तो उस संस्था द्वारा की है इस नू लॉन्च किया गया है। तो ये संस्था जरूर याद रखियो कि ये जिन्नी भी हैगी है टैक्सट बुक तैयार कर दी है पहली तो लैके बारहवीं तक के जड़ी क्लासा के बच्चे ने उन्हां दीयां किताबां जड़ियां हैगियां इन्हां द्वारा तैयार कीतियां जांदियां ने, ते इन्हां दीयां किताबां CBSE जिहड़ा हैगा बोर्ड इन्हां दीयां किताबां नूं ही फॉलो करदा हैगा, ये जरूर ध्यान रखियो। अगला इहदे पार्ट आपां करांगे, काफ़ी पार्ट ने इहदे, काफ़ी संस्थावां इन्हां दे अंडर आउंदियां ने। राष्ट्रीय पाठक्रम फ्रेमवर्क कहने का मतलब की है नैशनल करिकुलम फ्रेमवर्क इहदी जिहड़ी स्थापना सीगी 2005 दे विच होई सी, इहदी जिहड़ी स्थापना है 2005 दे विच बनाई गई सी इस संस्था नूं। इस संस्था दा इहदा मेन काम की है कि क्लासां दे सिलेबस अते किताबां तैयार करती है। ये संस्था का काम की है कहना भी क्लासा का सिलेबस कि पहली क्लास सिलेबस होगा, दूजी देगा, तीसरी देगा, इदा ही भाई सारिया क्लासा का की करती है ये सिलेबस तैयार करती है, तो किताब उस आधार पर किताबों तैयार करना यदि रिस्पोंसीबिलिटी है। दूजा काम की है कि ये द्वारा जो अध्यापक नवे भर्ती होंगे ने जो भर्ती नवी की जाती है उन्होंने सरकार यही हैगा भी सीधी जिहड़ा हैगा भी चलो भाई तुसीं मास्टर लग गए तो पढ़ा दो, नहीं इदा नहीं हुंदा। तो इन्हां नूं की है भी ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करवाई जाती है, सारे EGS वलंटियरां की भी जिहड़ी हैगी है अपनी ट्रेनिंग लगती भी रहिंदी है, ठीक है। उन्हां नूं ट्रेनिंग प्रोवाइड करन दा भी काम किहदा हुंदा गा, इस जिहड़ा हैगा संस्था का हुंदा, नैशनल करिकुलम फ्रेमवर्क का जिहड़ा काम हुंदा कि जो अध्यापक नवें भर्ती हुंदे आ उन्हां नूं ट्रेनिंग प्रोवाइड करना भी इन्हां दा मेन काम है जी। उस तो बाद अगली जिहड़ी संस्था NIPCCD नैशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक कारपोरेशन एंड चाइल्ड डिवेलपमेंट, ठीक है। ये संस्था का जिहड़ी हैगी भारत की एक भारत सरकार की संस्था है, भारत सरकार के अंडर ही आती है, आप सरकारी संस्थावां कर रहे हैं जरूर याद रखियो। इस संस्था का मुख्य जिहड़ा दफ्तर है जी वह नवी दिल्ली दे विच है। इस संस्था का महिला बाल कल्याण मंत्रालय के
अधीन आउंदी है। बहुत वधिया क्वेश्चन बनता जी इतों के महिला, मैं तुहानू दस्या होया महिला बाल कल्याण मंत्रालय, कमेंट दे विच जरूर दस्यो कि किहदे अंडर आउंदा, किहड़े मिनिस्टर दे अंडर आउंदा, मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ठीक है, किहड़ा जी इहदा महिला बाल कल्याण मंत्रालय, ठीक है ना, वूमेन एंड चाइल्ड डिवेलपमेंट जिहड़ा हैगा किहड़े मंत्री दे अंडर आउंदा। मैं तुहानू तीन चार मंत्रियों के नाम लिखा के गया सीगा जेडे इहदे नाल डील करते हैं, तो उन्होंने नाम जरूर याद रखने, तो जा उन्होंने नाम कमेंट के जरूर दस्यो, ठीक है, तुहानू रिक्वेस्ट है कि कमेंट के जरूर दस्यो, ताड़ी रिवीजन ताड़ी होनी है, ठीक है जी। उस तो बाद इस संस्था का जिहड़ा गठन है जी, इस संस्था का गठन 1966 दे विच होया सी, इस संस्था का गठन जिहड़ा हैगा जी 1966 दे विच होया सी। ਇਹ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਇਸ ਦੇ ਚਾਰ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਨੇ ਜੀ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਗੁਹਾਟੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਕ ਗੁਹਾਟੀ, ਬੰਗਲੌਰ, ਨਖਲਾਊ ਅਤੇ ਇੰਦੌਰ। ਗੁਹਾਟੀ, ਬੰਗਲੌਰ, ਨਖਲਾਊ ਅਤੇ ਇੰਦੌਰ ਇਹਦੇ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਨੇ ਜੀ, ਚਾਰ ਦਫ਼ਤਰ ਨੇ ਇਹਦੇ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ। ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਮਹਿਲਾ ਦਾ ਸ਼ਕਤੀਕਰਨ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮਹਿਲਾ ਦਾ ਸ਼ਕਤੀਕਰਨ ਕਰਨਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਾ। ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੇਮ ਹੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੋਟਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੋਊਗਾ ਕੰਮਾਂ ਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਸੇਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਤੀਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਬਾਲ ਬੋਰਡ, ਤੀਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਬਾਲ ਬੋਰਡ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਚਿਲਡਰਨ ਬੋਰਡ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਲਿਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਚਿਲਡਰਨ ਬੋਰਡ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ 1974 ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀਗੀ, ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ 1974 ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ। ਹੁਣ ਜੇ ਦੇਖੋ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਹੁਣ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਉਹ ਕੀ ਕਰੂਗਾ, ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਊਗਾ। ਹੁਣ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਕੀ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ, ਸੁਪਰਵੀਜ਼ਨ ਕਰਨਾ, ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ, ਦੇਖ ਰੇਖ ਕਰਨੀ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ, ਇਹੀ ਇਹਦਾ ਮੇਨ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬੋਰਡ ਰਾਹੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਪਲੈਨਿੰਗ ਅਤੇ ਗਾਈਡ ਅਤੇ ਸੁਪਰਵੀਜ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਭਾਈ, ਸਾਰੀਆਂ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਲਾ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਲਿਖ ਦਿੰਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ, ਇੱਥੇ ਐਵੇਂ ਕਿਤੇ ਉਲਝਣ 'ਚ ਪੈ ਜਾਓ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕੀ ਕਰਦਾ ਭਾਈ, ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ, ਉਹ ਭਾਵਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰੀ ਹੈ ਭਾਵਾਂ ਦੀ ਗੈਰ ਸਰਕਾਰੀ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਸੁਪਰਵੀਜ਼ਨ ਕਰਦਾ, ਦੇਖਦਾ, ਦੇਖ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਰੇਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੌਥਾ ਹੈਗਾ ਕੇਂਦਰੀ ਸਮਾਜ ਕਲਿਆਣ ਬੋਰਡ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸੈਂਟਰਲ ਸੋਸ਼ਲ ਵੈਲਫੇਅਰ ਬੋਰਡ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸੈਂਟਰਲ ਸੋਸ਼ਲ ਐਂਡ ਵੈਲਫੇਅਰ ਬੋਰਡ। ਇਸ ਬੋਰਡ ਰਾਹੀਂ ਕੀ ਹੈ ਵੀ ਇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਥਾਪਨਾ ਹੈਗਾ 1953 ਦੇ ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ। ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਦੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ। ਦੇਖੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਹੀ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਦੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕੇ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੰਮਕਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਵਰਕ ਇੰਪਲੋਏ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਉਹ ਠੀਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨੇ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੁਪਰਵੀਜ਼ਨ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਦੇਖਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਕਿਹੜੀ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕੇਂਦਰੀ ਸਮਾਜ ਕਲਿਆਣ ਬੋਰਡ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਬੋਰਡ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਲਈ ਸੂਚਨਾ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੋਰਡ ਹੈ ਇੱਕ ਪੁਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਨਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਆ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਆ ਜਨਤਾ, ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਪੁਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ। ਪੁਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦਾ, ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਕੋਈ ਯੋਜਨਾ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਕਿਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਹੈ, ਜਨਤਾ ਦੁਆਰਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਿਹਦੇ ਥਰੂ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਵੇਗੀ, ਕੇਂਦਰੀ ਸਮਾਜ ਕਲਿਆਣ
बोर्ड के थ्रू वो की करूगा अपने इंप्लॉयमेंटा दसूगा अपने इंप्लॉयमेंट की है अगे जाके लोगों जागरूकत करे ठीक है ना। ये संस्था की है भाई एक सूचना का काम करती है सरकार जनता दे विच जा लोकां दे विच ठीक है ना। ये जरूर याद रखियो इसका जिहड़ा चेयरमैन हैगा जी वो है आस्था सक्सेना। इहदा चेयरमैन कौन है जी आस्था सक्सेना। ये बोर्ड जिहड़ा भारत सिक्ख्या विभाग दे विच आउंदा हुण मैनू एक तुसीं कमेंट दे विच होर भी दस दिंदे हो कि एजुकेशन मिनिस्टर सिक्ख्या विभाग का ठीक है मिनिस्टर किहड़ा जी इंडिया का दसना पंजाब का मैनू पता है सारयां नूं पता पंजाब दा तां बथेरे धरने लाले आपां है ना वो सारयां नूं पता है ठीक है ना। विजेंद्र सिंगल है संगरूर है भाई वह रहिंदा ठीक है पर जे कोठी है बथेरे धरने लाए ने ठीक है। ये जरूर दस्सो कि एजुकेशन मिनिस्टर ऑफ इंडिया किहड़ा हैगा तां जरूर याद रखना ठीक है ना। इस जिहड़ा बोर्ड का कम जिहड़ा हैगा इस बोर्ड नूं पंडित जवाहर लाल नहरू द्वारा बनाया गया सीगा। ये जिहड़ा बोर्ड हैगा इसनूं जिहड़ा किहदे द्वारा बनाया गया सीगा पंडित जवाहर लाल नहरू द्वारा बनाया गया सीगा। हुण ये भी अगे भाई जिहड़ा हैगा इहदे कुछ कुछ पॉइंट आपां मेन करांगे कम की करदा कम अलग अलग भागां दे विच इहनां दे कम वंडे होए ने वो देखदे आं। इस दी शुरुआत पहली गल तां इह है कि बालवाड़ी पोषण प्रोग्राम नूं चलाउंदा है। कहण दा मतलब की है बालवाड़ी पोषण प्रोग्राम नूं इह की करदा हैगा चलाउंदा गा। तो इहदी स्थापना जिहड़ी कदों होई सीगी बालवाड़ी पोषण प्रोग्राम की 1971 दे विच शुरू होई सीगा इस संस्था जां इह स्थापना कदों होई सी 1971 ईस्वी दे विच होई सी। इस दा मुख कम तीजी अते चौथी क्लास के बच्चों का विकास करना ये जरूर याद रखियो कि जिहड़ा बालवाड़ी पोषण प्रोग्राम है वह किहड़े बच्चों नूं देखदा तीजी अते चौथी जमात के बच्चों का की करदा वो विकास करदा है। ग्रामीण दूसरा की है ग्रामीण खेत्र दीआं औरतां नूं जागरूकत करना। इहदी शुरुआत कदों कीती गई सी फिर 1986 ईस्वी दे विच होई सी। इसदा मुख काम ग्रामीण महिलावां दी मदद करना है। कहण दा मतलब की है जो औरतां पिछड़े इलाके दे विच रहिंदियां ग्रामीण पेंडू इलाके दे विच रहिंदियां ने उन्हां दी मदद किहड़े विभाग द्वारा की जाती है ग्रामीण खेत्र दीआं औरतां नूं जागरूकत करन वास्ते इस विभाग की जिहड़ी हैगी केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड की हेल्प ली जाती है। तो औरतां उस तो बाद हैगा तीजा जिहड़ा हैगा औरतां दी सिक्ख्या लई संस्थित पाठक्रम। इस दी शुरुआत जिहड़ी हैगी है 1958 ईस्वी दे विच होई सी। इह संस्था की सीगा कि ग्रामीण औरतां नूं वध तो वध की करदी सी जागरूकत करदी सी। पहली की सीगी ग्रामीण एरिए वाली उह इहनां दी मदद करदी सी। दूजी औरतां दी सिक्ख्या लई संस्कृत पाठक्रम की है इन्हों जागरूकत करती है हरेक काम कार्य बारे सेहत बारे खाण पीन बारे ये सारिया चीज़ों बारे उन्होंने दसती है। जागरूकत करना अलग चीज़ होंगी है। इस संस्था द्वारा 1975 महिलावां सभी रुजगार की सहूलत भी प्रदान करवाई गई सी। मतलब कि वो औरतां जिहड़ियां ग्रामीण एरिए दीआं ने जे पछड़ेपन एरिए दीआं ने पछड़े इलाके एरिए दीआं ने उन्हां नूं सभी रुजगार उन्हां नूं कम कार प्रोवाइड करना इन्हां दा मेन काम सीगा। उदू बाद आंदा जी महिला मंडल। महिला मंडल बहुत मशहूर है भाई तो जरूर याद रखियो महिला मंडल हुंदा की है। महिला मंडल पहलां मैं दस दें हुंदा की है जिथे भारत विच कोई भी संस्था कम नहीं करती कोई भी संस्था ठीक है ना वो सरकारी है ना कोई गैर सरकारी कोई संस्था कम नहीं करती उत्थे की कम करूगा ताडा महिला मंडल कम करूगा। उत्थे जिहड़ी किते भी भारत विच कोई भी पिंड विच कोई भी कस्बे कोई भी शहर दे विच कोई भी संस्था कम नहीं करती उत्थे महिला मंडल द्वारा कम महिला मंडल द्वारा कम किया जाता गा। यह संस्था पिंडां दे छोटे बच्चों नूं सिक्ख्या देना ते उन्हां दी देखभाल करना है सारयां दा कम मेन ही है। इस संस्था का कम की है कि सिक्ख्या प्रोवाइड करना छोटे बच्चों नूं ते उन्हां दी देखभाल करना भी इन्हां दा मेन कम है जी। उस तो बाद की है जी कि बच्चों लई क्रैच खोलना बच्चों के लिए क्रैच सिस्टम खोलना। मैं तुहानूं पहलां भी दस्सिया क्रैच सिस्टम होंदा कि जिहड़ियां वर्किंग वूमेन ने जिन्हां दे माँ प्यो कम कारज करते हैं उन्हां दे बच्चों पढ़ाने के लिए कुछ संस्थावां खोलियां जांदियां ने ठीक है। इहदी स्थापना कदों कीती गई सी इह संस्था 1977 ईस्वी दे विच शुरू कीती गई सी। इस संस्था विच 0 to 5 साल के बच्चों सहूलतां प्रदान कीतियां जांदियां हन
देखो जिहड़े बच्चे 0 तो लैके 5 साल के होंगे ने जी, ठीक है ना, उन्हां नूं इहदे विच की करदे आ अलग अलग सहूलतां प्रोवाइड कीतियां जांदियां ने। तां इह सीगा अज दी आपणा जिहड़ा हैगा सैशन, क्लास जिहड़ी हैगी सीगी चौथी सीगी जी, इह फोर्थ क्लास सीगी, ठीक है। तां उस तों बाद आपणियां 2 तों 3 क्लासां जिहड़ियां हैगियां रहि चुक्कियां ने। 2 तों 3 क्लासां दे विच आपणी जिहड़ी हैगी नैशनल एजुकेशन पॉलिसी जिहड़ी हैगी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो जरूर ध्यान रखियो कि अगला जिहड़ा टॉपिक है तुसीं मैनूं दस दिओ कि CDP तैयार स्टार्ट करनी है कि तुहाडा जिहड़ा हैगा GK का पोर्शन जिहड़ा हैगा हिस्टरी पॉलिटी जोग्राफी ये स्टार्ट करनी है। बाकी तुसीं मैनूं कमेंट दे विच जरूर दस दिओ वो टॉपिक पंजाबी दे विच ही होवेगा, जिन्हें सिलेबस करवाया जाऊगा इस चैनल दे उपर सिर्फ पंजाबी भाषा दे विच ही करवाया जाऊगा, ठीक है जी। तुसीं दस दिओ भी किहड़ा जिहड़ा इदों बाद जिहड़ा हैगा सब्जैक्ट लैके आउणा जां इदों बाद किहड़ा सब्जैक्ट स्टार्ट करना, ते वध तों वध चैनल नूं सबसक्राइब करो, ठीक है, लाइक करो, कमेंट जरूर कर दिया करो, क्योंकि हर एक चीज़ का सानूं पता लग्या तां रहिंदा है भी कित्थे किहड़ी कमी है जां किहड़ी चीज़ नूं इंप्रूव होर करना है। तो कमेंट के जरिए तुसीं जरूर दस दिता जाया करे भी इत्थे जिहड़ियां हैगियां आ चीज़ टॉपिक समझ आया जां नहीं आया, ठीक है। तो मैं तुहानूं दुबारा दसदा कि अकैडमी के नाँ ते 2 चैनल बने हुए ने, एक तां जी टैलीग्राम चैनल, एक दूसरा हैगा जिहड़ा वट्सअप ग्रुप, उन्हां दे विच जिहड़ी हैगी है ये PDF प्रोवाइड की जाती है। तो तुसीं तुहानूं रिक्वेस्ट है कि उस जिहड़े ग्रुप ने उन्हां दे विच ऐड होया जावे, तुहानूं ये लाभ मिल सके कि तुहानूं PDF डाउनलोड होण नूं मिल जूगी, सारा रिवाइज किया जाऊगा, कोई गल नहीं। तुहानूं परसनली जिहड़ा हैगा तुहानूं PDF सेंड कीती जाणगियां, जे तुहानूं इदां लगता भी सानूं परसनली सेंड कीते जाण तुहाडा मेरा इहदे विच नीचे नंबर दिता होगा इस PDF दे उपर, ये जिहड़ा नंबर मेरा है जी, ते दूसरा जिहड़ा नंबर है बलजीत सर दा हैगा। तां जिहड़े तुहानूं स्टैटिक GK दे MCQ करवाउंदे ने, मॉक टेस्ट करवाउंदे रहिंदे ने, ये उहनां दा, सानूं दोनों नूं किते वी तां असीं जिहड़ा हैगा मैसेज कर सकदे हो, साडे वट्सएप ही नंबर ने। जेकर तुहानूं कोई भी चीज़ की नोट्सां दी प्रोवाइड नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट, देखो भी कोई भी ये नहीं है फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है जी, तुहानू नोट्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे, ठीक है, तुहानू कुछ नहीं ये कोई ये नहीं है भी तुहाडे तो कुछ चार्ज किया जाऊगा, फ्री ऑफ कॉस्ट तुहानू सारे नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ये जिहड़ा है तुहाडे साढ़े 2 वट्सएप नंबर ने, तो तुसीं जिहड़ा है मैसेज करके भी साढ़े तो वैसे जिन्ना सिलेबस कराता उन्हां दे साढ़े तो PDF ले सकते हो। ओके जी, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ। ਓਕੇ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ।